मैकबुक के अंदर हिंदी कीबोर्ड टाइपिंग करने के लिए कीबोर्ड स्टिकर जो हमने बनाया है उसके लिए ये हम बना रहे हैं। अभी आपके पास है QWERTY इंग्लिश का पूरा बना हुआ है। आप मैकबुक के अंदर सिस्टम प्रेफरेंसेस में जाएंगे। सिस्टम प्रेफरेंसेस में आप कीबोर्ड पे चाहिए। कीबोर्ड में यहाँ पे इनपुट सोर्सेज लिखा हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए। इनपुट सोर्सेज में अभी आप US देख सकते हैं, ये भाषा है। अपनी बाकी भाषाओं को ऐड करने के लिए यहाँ पे प्लस के निशान पे क्लिक करके आप देखेंगे यहाँ बंगाली, और अगर आप इस सर्च में हिंदी डालेंगे तो हिंदी भी आ जाएगी। हिंदी के अलावा आपकी पंजाबी भी है और मराठी नहीं है, मलयालम है, बट हमें पता है कि हम हिंदी से मराठी कोंकणी और संस्कृत लिख सकते हैं देवनागरी भाषा में हिंदी के साथ साथ। और तेलुगु के लिए भी हम आपको एक बार दिखा दें कि तेलुगु भी यहाँ पे टाइप हो जाती है, तेलुगु का भी ऑप्शन है। तो अभी हम हिंदी का ऑप्शन ऐड करेंगे। पहले ये हमने हिंदी पे क्लिक किया, तो हम हिंदी ढूंढ के हिंदी पे क्लिक करेंगे। हिंदी के अंदर 3 कीबोर्ड हैं, हम पहले वाला कीबोर्ड यूज़ करेंगे जो सिंपल कीबोर्ड है वो हम डालेंगे और इसको हम ऐड करेंगे। अब देखेंगे आप कि आपका हिंदी कीबोर्ड ऐड हो गया है। और हमने यहाँ पे किया हुआ है कि यह जो भी ये इनपुट ये जो है ये कीबोर्ड के जो ऑप्शंस हैं ये मेन्यू बार में दिखाई दें। तो आपको यहाँ पे मेन्यू बार में जैसे आपको US का झंडा दिखाई दे रहा है, जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये देवनागरी का का दिखाई देगा, तो ये का हो जाएगा। इसके बाद आप अपना जो कीबोर्ड का ये ऑप्शन है इसको बंद कर देंगे और अब वापस जब टैब पे आएंगे तो आपको मेक श्योर करना होगा कि यहाँ पे का है जो इनपुट ऑप्शंस है, और का के डालने के बाद आप इस पर अब हिंदी में लिख सकते हैं। जैसे अभी मैं इसमें हिंदी में हिंदी लिखूँगा। हिंदी, तो ये आपका जो कीबोर्ड है AOARE वाला, ये आपका मैकबुक में भी चालू हो जाता है जिस तरह से आपका विंडोज़ में होता है।